हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस हम लोग आए थे पेट्रोल भरने और हमें लगी थी भूख। वहाँ एग्जैक्ट साइड में स्नैक सेंटर दिखा जो नया ही ओपन हुआ है, जिसका नाम है फ्रूटनेटिक। यहाँ आपको अलग अलग जूस, मिल्क शेक, मॉकटेल्स, आइसक्रीम और उसके साथ ही पिज़्ज़ा, बर्गर, फ्रेंच फ्राइज भी मिलेगा। अगर आपको यहाँ आना होगा तो भाईंदर का ब्रिज क्रॉस करते ही एक नया ही पेट्रोल पंप उसके साइड में ही मिलेगा आपको, ये फ्रूटनेटिक। तो हम लोग ऑर्डर कर रहे थे और देखो मेरे पीछे ये जनाब स्नैक्स का वेट कर रहे हैं, बहुत ही स्टाइलिश लग रहे हैं। तो फाइनली हमारी ऑर्डर इज़ हियर। ये है वेज चीज़ी मार्गरीटा। इसका पिज़्ज़ा बेस सॉफ्ट, चीज़ी और बहुत टेस्टी था। फिर हम लोग ने पेरी पेरी फ्रेंच फ्राइज ट्राई किया, वो भी क्रंची और नमकीन थे, और आखिर में मिंट मोजिटो। सो ओवरऑल बहुत अच्छा था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करो।